नमस्कार दोस्तों जी, आप बारहसिंगा के सींग देख रहे हो। मैं बनाने जा रहा हूँ संगराज। और मेरे पास है सुलियाँ का दूध, जो बड़ी दूर से मैं निकाल के लाया हूँ। सुलियाँ का दूध आमतौर पे इस समय 1-2 घंटे में जमना शुरू हो जाता है, परंतु अगर नमक उसमें डाल दिया जाए तो जमता नहीं है। परंतु ये काफ़ी तेज़ होता है, स्किन को कहीं लग जाए तो जलन और स्किन खराब होने के भी आसार रहते हैं, जो जितना सेंसिटिव व्यक्ति होगा उसके लिए। तो इसके लिए थोड़ा सेफ्टी रखना पड़ता है। ज़्यादा निकलता है। अक का दूध निकाला, अक का दूध से भी संगराज बनाया जाता है, परंतु जहाँ अक का दूध ना मिले तो सुलियाँ का दूध इस्तेमाल किया जाता है। सुलियाँ के दूध के कई फ़ायदे हैं, जैसे कि कुछ स्किन के रोग हैं जिन पे इसका इस्तेमाल करवाया जाता है, परंतु ये काफ़ी उग्र रहता है। तो इसका खार भी बनता है, सुलियाँ का खार, जो अंतरियों के रोगों पे दिया जाता है। और बारहसिंगा बनाने के लिए मैं 3 महीने तक इसको, जो बारहसिंगा के पीस हैं जैसे आप देख सकते हो मैंने छोटा टुकड़ा किए हुए हैं, इनके छोटे टुकड़े करके इसमें मैं डिगो के रख दूंगा कम से कम 2 या 2.5 महीने तक। और आप देख सकते हो ये मैंने पहले एक बार मैं इनको कर चुका हूँ। तो एक बार मैंने इसको सुलियाँ के दूध में रख के अग्नि दे चुका हूँ इसको, और दोबारा फिर से सुलियाँ का दूध में रख के इसको अग्नि दी जाएगी ताकि ये अच्छे से अच्छा बन पाए। तो ये सुलियाँ का दूध ख़राब नहीं होता है। इसको भी हम खार बना देंगे इसका बाद में। जो राख है, राख में डाल के इसकी टिकिया बना देंगे, और टिकिया बनाने के बाद उपलों में इसको अग्नि देंगे तो हमको बाद में जैसे प्रोसेस नमक निकालने की होती है, खार नमक निकालने की, तो उस प्रकार से हम निकाल देंगे। परंतु फ़िलहाल है कि हम इसको संगराज कैसे बनाएं अच्छे से अच्छा, तो यही इसकी प्रक्रिया है। फिर इसमें से 3 महीने के बाद इसको उपलों में गज देंगे, मिट्टी मतलब मिट्टी निकाल के थोड़ी सी, और गड्ढा टाइप निकाल के उसमें 1 गज बोला गया है तो वो हो गई गज। इसमें अग्नि देंगे, और ये कई रोगों पे काम आएगा संगराज। पहले आपको पता ही है कि कुछ साल पहले, जब प्राचीन काल में इस बारहसिंगा को घिस के पत्थर पे इसकी पिस्टी बना के चटाई जाती थी नमूनिया के रोगों पे, तो नमूनिया दूर होता था। परंतु संगराज बना के जो अक के दूध में है या सुलियाँ के दूध में है, तो वो तो काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये जितना भी पुराना दमा हो, खुश्क नहीं, मतलब कफ युक्त हो, तो उसको दूर करने के लिए ये संगराज काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। और जो जुकाम नज़ला नहीं जा रहा हो, नाक से पानी बहता हो, उसको खुश्क करने के लिए और अंतड़ियों के रोगों को ठीक करने के लिए जो संगराज काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। इसको काट के छोटे टुकड़े संगराज के, जितने छोटे पीसेस होंगे, छोटे टुकड़े होंगे, अच्छा रहेगा। इसके इसमें डुबो के रख देंगे हम। जितना ये ऐसे टुकड़े हम इसमें डुबो के रख देंगे। आपका समय शुभ हो। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और देखते रहें हमारे वीडियो, और अपने दोस्तों में भी शेयर ज़रूर करें। आपका समय शुभ हो। धन्यवाद।